फ्रेंड्स, आज की इस शॉर्ट वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं 200 के बजट गेमिंग पीसी बिल्ड। ये आपको जो है वो इन्फिनिटी फ़ैन जो है वो ARGB उसके साथ मिलेगी। इसमें जो प्रोसेसर हमने यूज़ किया है वो हमने 8400F प्रोसेसर यूज़ किया है। A620 मदरबोर्ड है और जो ग्राफिक कार्ड हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है वो जोटेक गेमिंग में RTX 3060 Ti ग्राफिक कार्ड हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है और जो है वो 16 GB DDR5 में रैम यूज़ किया है। मुकम्मल डिटेल जानने के लिए आप हमारा जो सुकून से ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है उस पर जाके इसकी कंप्लीट वीडियो देख सकते हैं। उसमें हमने प्राइस अपडेट भी दी हुई है।